सांस बाहर, जी काफ़ी रिलैक्स फील कर रहा हूँ। कमर में कुछ पहले से बेहतरी? जी बिल्कुल ठीक है, अब कोई स्ट्रेस वगैरह ऐसा है नहीं, इस वक्त तो बिल्कुल फ्रेश हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ सुलमान फ़िरोज़। आज हम सफदर अली साहब के साथ हैं। इनका आज सेकंड सेशन है। कल ये सेशन करवा कर गए थे और अभी इनकी हम हिस्ट्री लेते हैं, देखते हैं कि कल से इनकी अभी तबीयत कैसी है। जी जनाब सफदर साहब, कल आप सेशन लेकर गए, क्या हालात रहे जब आप सुबह सो के उठे? क्या आपका तबीयत कैसी थी, क्या महसूस किया? जी मैं सुबह जब उठा था तो काफ़ी फ्रेश था, कल की बनिस्बत, परसों की बनिस्बत ना, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा फ्रेश था और बिल्कुल नॉर्मल जैसे होता है बंदा, तो ऐसे तो मतलब कल जिस वक्त मैं आ रहा था आपके पास तो काफ़ी स्ट्रेस वगैरह भी था मुझे ठीक है। और काफ़ी तकलीफ़ भी थी। और जो तो आपको उससे कमर की दर्द थी, कई दफ़ा जी लेफ़्ट लेग में भी खिंचाव आ रहा था, जी वो किस तरह की है? वो भी बिल्कुल नॉर्मल था, मैं रात बिल्कुल सुकून से सोया हूँ मैं और सुबह बिल्कुल ठीक था, बिल्कुल फ्रेश उठा हूँ मैं। ठीक है, जी यानी कि एक सेशन के एक लिहाज से सेशन हमारी तबीयत काफ़ी बेहतर जी है। एक सेशन से ही मुझे फ़र्क पड़ गया। चलिए, अच्छा जी सफदर साहब, आज हमारा दूसरा सेशन है। ठीक अभी मैंने आपको एडजस्ट करना है, साथ में कुछ वर्जिशें भी बतानी है, ठीक जी है? और ठीक आज हमारा गालिबन लास्ट सेशन होगा, जी ठीक हो गया ना? ठीक है ठीक है सर। अच्छा जी, अभी हम सफदर साहब की एडजस्टमेंट करेंगे और फिर उसके बाद इन्हें इजाज़त देते हैं। आएँ जनाब, आपको एडजस्ट करेंगे। हमने एडजस्टमेंट आपकी की थी तो पोस्चर चेक किया तो आपकी राइट लेग लॉन्ग शॉर्ट थी, सॉरी। आज ये बैलेंस है। इसमें असल में एडजस्टमेंट से स्ट्रक्चर बैलेंस हो जाता है, लेकिन असल चीज़ होती है कि वो अपनी जगह पे बैलेंस ही रहे। तो उसे बैलेंस रखने के लिए कुछ एक्सरसाइजेज़ हैं जो कि अगर हम करेंगे तो हमारा पोस्चर अपनी जगह पे परमानेंटली फिक्स रहता है। बिल्कुल रिलैक्स्ड, कंधे ढीले, शोल्डर ढीला, सांस बाहर, फिर से, फिर से, ढीला, बिल्कुल रिलैक्स जैसा, बिल्कुल रिलैक्स्ड, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला, सीधा लेटेंगे, हाथ पेट पे, घुटने फोल्ड, दोनों घुटने आपस में जोड़ेंगे ताकत से, पाँव सीधे, गर्दन ढीली, पेट नरम, बिल्कुल रिलैक्स्ड, बिल्कुल ढीला, हाथ इधर रखेंगे, सांस बाहर नाक से, बस, फिर से, ढीला, सांस बाहर, उस तरफ करवट, अच्छा जी, लंबा सांस बाहर,
बैठेंगे आराम से। ये हाथ इधर, ये हाथ इधर, सर नीचे, जैसे बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, बस ढीला, शोल्डर ढीले, दूसरी तरफ, सर नीचे, थोड़ा सा आगे आ जाए, अपना चेहरा मेरे हाथ पर रख देंगे, बिल्कुल रिलैक्स, नीचे बिल्कुल ढीला, शोल्डर ढीला, दूसरी तरफ, चेहरा मेरे हाथ पर रख देंगे, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, बिल्कुल ढीला, लास्ट सर नीचे, बिल्कुल रिलैक्स, जी जनाब, क्या हालात हैं? जी काफ़ी रिलैक्स फील कर रहा हूँ। ठीक है, अच्छा थोड़ा सा चल के देखेंगे, कमर हिला के देखें, दर्द किसी जगह पड़ी तो नहीं, अकड़ाव किसी जगह पड़ा तो नहीं? नहीं जी ठीक है। रुकू में जाएंगे, ठीक है जी। कमर में कुछ पहले से बेहतरी? जी बिल्कुल ठीक है, अब कोई स्ट्रेस वगैरह ऐसा है नहीं, इस वक्त तो बिल्कुल फ्रेश हूँ। अच्छा, इस तरह है कि जनाब हमने ना आपको साथ साथ कुछ वर्जिशें भी ऐड करवानी है, जी वो आप दवाई समझ के करेंगे? जी जी क्योंकि बिल्कुल। सवाबी से रोज़ाना आया नहीं जाता। जी जी तो वो बिल्कुल। जो आपको वर्जिशें बताएंगे वो आप करना शुरू करेंगे, अल्लाह का फजल होगा, तबीयत आज और कल और इंशाल्लाह जी।